بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. آداب زندگی میں آج ہم بات کر رہے ہیں مسجد کے آداب کی. مسجد اللہ کی زمین پر سب سے مقدس مقام ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں احب البلاد الی اللہ مساجدھا، زمین میں مسجد اللہ کو سب سے پیاری جگہ ہے. وابغض البلاد الی اللہ اسواقھا، اور بازار سب سے بری جگہ ہے. بازار برا کیوں ہے؟ بازار حالانکہ ہماری ضرورت کی چیز ہے، مگر بازار میں بہت ساری برائیاں ہوتی ہیں، جھوٹ بولا جاتا ہے، بےمانی ہوتی ہے، حرام کام ہوتے ہیں، اور مسجد ایک ایسی جگہ ہے جہاں صرف نیکی کے کام ہوتے ہیں، اللہ کا ذکر ہوتا ہے، نماز ہوتی ہے. قیامت کے دن وہ انسان جو مسجد سے اپنا تعلق گہرا رکھے، جس کا دل مسجد سے لگا ہو، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو اپنے عرش کا سایہ دے گا. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، کہ سات طریقے کے لوگ ایسے ہیں جن کو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اپنے عرش کا سایہ دے گا، جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا. اس میں سے ایک وہ آدمی بھی ہوگا، ورجل قلبہ معلق بالمساجد، جس کا دل مسجد میں اٹکا ہوا ہو. اسی طریقے سے ابو داؤد کی روایت ہے، اماں عائشہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ مسجدوں کو تعمیر کیا جائے، وَأَن تُنَظَّفَ، اور ان کو پاک صاف رکھا جائے، وَتُطَيَّبَ، اور ان کو خوشبودار رکھا جائے، مسجدوں کی صفائی ستھرائی کا لحاظ رکھا جائے. مسجد کی تعمیر میں اور مسجد کو بنانے میں، مسجد کو آباد کرنے میں جو لوگ لگے رہتے ہیں، ان کا کیا مقام ہے؟ سورہ توبہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا اِنَّمَا يَعْمُرُ مَسَاجِدَ اللَّهِ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. اللہ کی مسجد کو وہی لوگ آباد کرتے ہیں، وہی لوگ تعمیر کرتے ہیں جو اللہ کے اوپر ایمان رکھتے ہیں، جو آخرت کے دن کے اوپر ایمان رکھتے ہیں. وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَ الزَّكَاةَ، جو نماز ادا کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں. وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهَ، اور صرف اللہ سے ڈرتے ہیں. فَعَسَى أُولَٰئِكَ أَن يَكُونُوا مِنَ الْمُهْتَدِينَ، ایسے ہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. فرض نمازیں ہمیشہ مسجد میں پڑھنے کی کوشش کریں، اس لیے کہ مسجد مومنوں کا مرکز ہے، اور ہماری جو زندگی ہے مسجد کے ارد گرد گھومتی ہے. مومن کی زندگی سے مسجد نہیں نکل سکتی، مسجد وہ سینٹر ہے جہاں تمام مومنوں کو اکٹھا ہونا ہوتا ہے. مسجد میں جب بھی آئیں، ڈھنگ کے کپڑے پہن کر اور صاف ستھرے ہو کر کے آئیں، اور مسواک کر کے آئیں تو زیادہ بہتر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ لولا ان اشق علی امتی لامرتہم بالسواک عند کل صلاۃ، اگر میں اپنی امت کے لیے پریشانی نہ سمجھتا تو ہر نماز کے وقت مسواک کا ان کو حکم دیتا. اسی طریقے سے سورہ آراف میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے آدم کی اولاد، ہر مسجد کے وقت، ہر نماز کے وقت اپنی زینت کو اپنا لیا کرو. اور چونکہ مسجد جو ہے اللہ تعالیٰ کے شعائر میں سے ہے، اور اللہ کے شعائر کا احترام کرنا چاہیے. سورہ حج میں اللہ نے فرمایا ومن یعظم شعائر اللہ فإنها من تقوی القلوب، جو اللہ تعالیٰ کے شعائر کی، اللہ تعالیٰ کی یعنی بڑائی اور اس کی عظمت کے جو نشان ہوتے ہیں، ان کی جو عزت کرتا ہے تو یہ اس کے دل میں تقویٰ کی نشانی ہے. اسی طریقے سے مسجد کے آداب میں سے یہ بھی چیز ہے کہ پیاز اور لہسن وغیرہ کھا کر کے، کچا پیاز اور کچا لہسن کھا کر کے مسجد میں نہ آئیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بخاری اور مسلم کی روایت ہے، من اکل البصل والثوم والقراص، جو پیاز لہسن وغیرہ کھائے، فلا یقربن مسجدنا، وہ ہماری مسجد کے قریب نہ آئے، فإن الملائکۃ تتعزّى مما یتعزّى منہ بنو آدم، اس لیے کہ جس چیز سے انسان کو تکلیف ہوتی ہے اس سے فرشتوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے. کچے پیاز اور کچے لہسن کی جو مہک ہوتی ہے، اسے جب انسان کو تکلیف ہوتی ہے تو فرشتوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے.
अब जाहिर है जब प्याज लहसुन खा करके, कच्चा प्याज और कच्चा लहसुन खा करके आने से मना किया गया है, तो बीड़ी, सिगरेट, गुटखा वगैरह की जो महक होती है उसकी इजाज़त भी नहीं है। और ये तमाम चीज़ें खा करके भी जो लोग मस्जिद में आते हैं और नमाजियों को और फरिश्तों को तकलीफ़ पहुँचाते हैं, वो ख़बरदार रहें। मुमकिन हो तो पैदल चल करके मस्जिद में आएँ। हज़रत उबै बिन काब कहते हैं कि एक सहाबी थे, मुझे नहीं पता कि उनसे ज़्यादा किसी का घर मस्जिद से दूर था और उनकी एक वक्त की नमाज भी छूटती नहीं थी। तो उनसे कहा गया कि अगर आप कोई गधा खरीद लें जिस पर आप रात के अंधेरे में और धूप वगैरह में सवार होकर के आएँ। तो उन्होंने कहा कि मुझे ये भी पसंद नहीं है कि मेरा घर मस्जिद के बाजू में हो, मैं तो ये चाहता हूँ कि मस्जिद की तरफ मेरा चल करके जाना और मस्जिद से लौटना ये मेरे सवाब में लिख दिया जाए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, सही मुस्लिम की रवायत है, कद्दम अल्लाहु लक ज़ालिका कुल्लहु, तुम्हारी जो नीयत है मस्जिद में पैदल चल करके आने और जाने की, इसका पूरा सवाब अल्लाह ताला तुमको अता फरमाएगा। इसी तरीके से जुमा के दिन ख़ास तौर से अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, अबू दाऊद की रवायत है, कि जो जुमा के दिन गुस्ल करे और कराए, गुस्ल करे और कराए का मतलब उसकी बीवी भी गुस्ल करे, गुस्ल करे और कराए, सुम्मा बक्कर व बतकरा, और वो जल्दी जितना जल्दी मुमकिन हो सके मस्जिद में आए, वह मशा वलम यरकब, और वो पैदल चल करके आए, सवार न होकर के आए, वह दना मिनल इमाम, और इमाम से करीब होकर के बैठे, फस्तमा, और इमाम का खुतबा गौर से सुने, वलम यलगी, और कोई लग बात न करे, कान लहू बिकुल्ल खुतवतिन अमला सनतिन, तो उसके हर कदम के बदले एक साल का उसे रोज़े और क़याम का सवाब मिले। कितनी बड़ी बात है, जुमा के दिन मस्जिद में पहले आने और पैदल चल करके आने की ये फजीलत है। इसी तरीके से सही मुस्लिम की रवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क्या मैं तुमको वो अमल न बता दूं जिससे अल्लाह ताला गुनाहों को मिटा देता है और दर्जात को बुलंद कर देता है। सहाबा ने कहा क्यों नहीं है अल्लाह के रसूल, तो आपने फरमाया इस्बाबुल वुज़ू अलल मकार, नापसंद होने के बावजूद मुकम्मल वज़ू करना। ठंडी का मौसम है, पानी ठंडा है, फिर भी आप मुकम्मल वज़ू करें। गर्मी का मौसम है, पानी गर्म है, फिर भी आप मुकम्मल वज़ू करें। वकसरतुल खुता इलल मसाजिद, और मस्जिद की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा कदम चल करके आना। वंतज़ारु सलात बाद सला, और एक नमाज के बाद दूसरी नमाज का इंतज़ार करना। जैसे असर के बाद अगर आदमी मस्जिद में बैठा रह जाए, बैठ करके अल्लाह का जिक्र करता रहे यहाँ तक कि मगरिब का वक्त आ जाए, तो ये इसका सवाब ऐसा है जैसे अल्लाह की राह में जो पहरेदारी करता है, चौकीदारी करता है मैदान जंग में, उसके बराबर इसको सवाब मिलेगा। मस्जिद में हमेशा कोशिश करें कि जमात के वक्त से पहले पहुँचें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही बुखारी की रवायत है, कि अगर लोग जान जाएं कि इकामत का क्या सवाब है और पहली सब का क्या सवाब है, और फिर लोगों के पास इसके अलावा कोई चारा ना हो कि वो कुरा डालें, वो पर्ची डालें, तो वो ऐसा करेंगे, वो पर्ची डालेंगे और आगे की सब में रहने की कोशिश करेंगे। और अगर लोगों को पता लग जाए कि जल्द आने का क्या सवाब है, लस्तबकू इलई, तो लोग उसके लिए सबकत करेंगे, जल्दी करेंगे। मस्जिद में हड़बड़ा करके ना आएँ, सुकून के साथ आएँ, वक़ार के साथ आएँ। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बुखारी और मुस्लिम की रवायत है, कि जब तुम इकामत की आवाज़ सुनो तो नमाज की तरफ चल करके जाओ, वअलैकुम बिस्सकीनति वल वक़ार, और सुकून के साथ, वक़ार के साथ, सीरियस होकर, संजीदा होकर नमाज की तरफ बढ़ो। वला तुसरिऊ, और हड़बड़ा करके नमाज की तरफ मत जाओ, फमा अदरकतुम, तो जो नमाज तुमको मिले उसको पढ़ लो, और जो छूट जाए तुम उसको पूरा कर लो। मस्जिद में जाते वक्त अपनी दोनों उंगलियों में ऐसे तशबीक करना, दोनों उंगलियों को ऐसे मिलाना मना है। मस्जिद में बैठ करके भी मना है और मस्जिद में जाते वक्त रास्ते में भी मना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब तुम में से कोई वज़ू करे और अच्छी तरीके से वज़ू करे, फिर वो मस्जिद के इरादे से निकले, फ़ला युशब्बिकन बैना असाबिही, तो वो अपनी उंगलियों के दरमियान तशबीक न करे, अपनी दोनों उंगलियों को एक दूसरे के अंदर दाखिल न करे, फ़इन्नहु फ़ी सलातिन, इसलिए कि जब वो मस्जिद जाने के इरादे से घर से निकला है तो वो ऑलरेडी नमाज के हुक्म में है। तो जैसे नमाज के अंदर ये काम करना मना है, वैसे ही रास्ते में भी ये चीज़ नहीं करनी चाहिए जब आप मस्जिद के इरादे से निकले हैं। मस्जिद में जब दाखिल हों, बड़ी मशहूर दुआ है, बच्चे को याद है, अल्लाहुम्मा इफ्तह ली अबवाब रहमती का, और जब मस्जिद से निकलें तो अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फज़ल, ये दुआ पढ़ें। और एक दुआ और है, अऊज़ु बिल्लाहि अज़ीम व बिवजहि करीम व सुल्तानिहि क़दीम मिनश शैतानिर रजीम, मस्जिद में दाखिल होने के वक्त ये दुआ भी आप पढ़ सकते हैं, अल्लाह के रसूल से साबित है। मस्जिद में अगर आप पहुँचे हैं और अजान हो रही है तो अजान का जवाब दें,
और उसके बाद अल्लाह के नबी के ऊपर दरूद पढ़ें और फिर वो मशहूर दुआ पढ़ें जो अज़ान के बाद पढ़ी जाती है, अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दावति तामा वस्सलातिल क़ाइमा आते मुहम्मदन अल वसीला वल फ़ज़ीला वबअथहु मक़ामन महमूदन अल्लज़ी वअता। ये दुआ अगर आप पढ़ेंगे तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं हल्लत लहू शफ़ाती, ऐसे इंसान को मेरी शफ़ात नसीब होगी। मस्जिद में जितनी देर बैठे रहें उतनी देर कोशिश करें अल्लाह का जिक्र करें, तस्बीह और तहलील में लगे रहें, इसलिए कि अल्लाह के नेक बंदों की पहचान क्या है, सूरह नूर में अल्लाह ने फरमाया फ़ी बुयूतिन अज़िनल्लाहु अन तुरफ़ा, मस्जिद अल्लाह के वो घर हैं जिनको अल्लाह ने बुलंद करने का हुक्म दिया है, वयुज़्कर फ़ी हस्मुहु, और उस मस्जिद में अल्लाह का जिक्र किया जाए, युसब्बिहु लहू फ़ीहा बिलग़ुदुव्वि वल आसाल, और मस्जिद में अल्लाह के नेक बंदे सुबह शाम अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं। इसी तरीके से अल्लाह के रसूल ने एक देहाती को जब उसने मस्जिद में आकर के पेशाब कर दिया था तो आपने उस देहाती से क्या कहा था, इन्नमा हिया लिज़िक्रिल्लाहि अज़्ज़ा वजल वस्सलाह वक़िराअतिल क़ुरान, मस्जिद नमाज के लिए है, मस्जिद कुरान की तिलावत के लिए है, मस्जिद अल्लाह के जिक्र के लिए। दुनिया की फालतू बातें करना, गीबत करना और फजूल बातें करना मस्जिद में बैठ कर के मुनासिब नहीं है। हाँ, ज़रूरत की बातें, दुनियावी ज़रूरत की बातें भी कर सकते हैं, फजूल बातें लायानी बातें नहीं करनी चाहिए। जब भी मस्जिद में दाखिल हों तो दो रकात तहियतुल मस्जिद पढ़े बगैर ना बैठें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इज़ा दखला अहदुकुमुल मस्जिद फला यजलिस हत्ता यरका रकअतैन, दो रकात पढ़े बगैर कोई मस्जिद में न बैठे। हाँ, अगर जमात का टाइम है तो अब आप नहीं पढ़ेंगे, जब वक्त है तो आप पढ़ेंगे, और नमाज के अलावा किसी भी वक्त आ पाएंगे तो दो रकात ज़रूर पढ़ेंगे। मस्जिद में सामान खरीदना, बेचना, गुमशुदा चीज़ का ऐलान करना, इन सब चीज़ों से मना किया गया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो किसी आदमी को सुने कि वो मस्जिद में अपने गुमशुदा चीज़ का ऐलान कर रहा है तो वो कहे ला रद्दा अल्लाहु अलैक, तेरा सामान अल्लाह ताला तुझे न लौटाए। इसी तरीके से आपने फरमाया कि जब तुम किसी को देखो कि वो मस्जिद में खरीद और फरोख्त कर रहा है तो तुम कहो ला अरबह अल्लाहु तिजारतक, अल्लाह तेरी तिजारत में मुनाफा न दे। अजान होने के बाद मस्जिद से बिला ज़रूरत न निकलें। हज़रत अबू शासा कहते हैं कि हम लोग मस्जिद में बैठे हुए थे हज़रत अबू हुरैरा के साथ, इतने में मुअज्जिन ने अज़ान दी तो एक आदमी खड़ा हुआ और चलने लगा, तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने उसका पीछा किया। जब वो मस्जिद से निकलने लगा और वो मस्जिद से निकल गया तो हज़रत अबू हुरैरा ने कहा अम्मा हाज़ा फ़कद आसा अबुल क़ासिम, इस आदमी ने अबुल क़ासिम की, अबुल क़ासिम कौन है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत है, आपको अबुल क़ासिम भी कहा जाता है, तो इसने अबुल क़ासिम की नाफरमानी की। मस्जिद में बैठने की क्या फजीलत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब कोई इंसान मस्जिद में दाखिल होता है तो वो नमाज में रहता है और फरिश्ते जब तक वो मस्जिद में बैठा रहता है फरिश्ते उसके लिए दुआए रहमत करते रहते हैं, फरिश्ते कहते रहते हैं अल्लाहुम्मरहमहु अल्लाहुम्मग़फिरलहु, ऐ अल्लाह इस पर रहम फरमा, इसकी बख्शिश फरमा, इसकी तौबा कबूल फरमा, जब तक वो नमाज में मस्जिद में बैठ करके किसी को तकलीफ़ न पहुँचाए और नापाक ना हो जाए, यानी जब तक बावजू होकर के मस्जिद में बैठा है तब तक फरिश्ते कंटिन्यू उसके लिए दुआ करते रहते हैं। मस्जिद में बहुत ऊंची आवाज़ में बात नहीं करना चाहिए। मस्जिद के आदाब में से एक चीज़ ये भी है कि मस्जिद में अपनी आवाज़ को पस्त रखा जाए। हज़रत साइद बिन यजीद कहते हैं कि मैं मस्जिद में खड़ा था, इतने में मुझे किसी ने पत्थर मारा, मैंने देखा तो हज़रत उमर बिन खत्ताब थे, उन्होंने मुझे कंकरी मारा, फिर उन्होंने मुझसे कहा कि उन दो लोगों को बुला के लाओ, तो मैं दो लोगों को बुला के लाया, तो आपने पूछा, हज़रत उमर ने पूछा उन दोनों लोगों से तुम लोग कहाँ से आए हो, उन लोगों ने कहा हम लोग ताइफ से आए हैं, तो हज़रत उमर ने कहा कि अगर तुम लोग मदीना के होते तो मैं बहुत मारता तुमको, तरफ़ान अस्वातकुमा फ़ी मस्जिद रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम लोग अल्लाह के रसूल की मस्जिद में बैठ करके ऊँची आवाज़ में बात कर रहे हो, यानी हज़रत उमर ने इसको इतना सख्त काम कहा कि अगर कहा कि तुम लोग चूँकि अनजान हो, परदेसी हो, यहाँ के हो तो बहुत तुमको सज़ा देता, तो इससे पता लगा कि सहाबा की नज़र में ये चीज़ बहुत अहम थी। इसी तरीके से बच्चों को भी मस्जिद में लाना चाहिए, लेकिन होशियार बच्चों को, बहुत छोटे बच्चे जो मस्जिद में आकर के मस्जिद के आदाब को न समझें, बदतमीज़ी करें, शोर शराबा करें, उनको नहीं लाना चाहिए, जो होशियार हो जाएं उनको लाना चाहिए ताकि वो नमाज़ सीखें और मस्जिद की मोहब्बत उनके दिल में पैदा हो। तो ये चंद अहम बातें थी मस्जिद के आदाब के ताल्लुक से। अल्लाह से दुआ है रब्बुल आलमीन हम सबको इन आदाब को बरतने की और इन्हें अपनाने की तौफीक अता फरमाए। रब्बुल आलमीन हमें मस्जिद का एहतराम करने और मस्जिद के हुकूक का लिहाज करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।